हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एस्कोरिल सिरप के बारे में। एस्कोरिल जो डायबिटीज़ होता है उन लोगों के लिए इसको स्पेशल बनाए गए हैं। एस्कोरिल ऐसे बनाए गए हैं, इसमें जो है टर्बोटोलिन सल्फेट, हाइड्रोक्लोराइड, ब्रोमाएक्स जो है सस्पेंशन पाए गए हैं। इसके द्वारा जो है जो शुगर जिसको डायबिटीज़ का बीमारी होता है वो इसके लिए होता है, अगर उसको खांसी होती है तो उसको ये दिया जाता है। इससे तो इसमें जो है एस्कोरिल जो है प्लान भी आता है जो जिसमें शुगर होता है, और ये जो है ग्लेनमा के द्वारा बनाए गए हैं, आप देख सकते हैं। और इसका जो प्राइस 108 रुपये है, देख सकते हैं आप। ग्लेनमा के द्वारा अच्छा पैसे का कंपनी है ये।